5DGSC1 की 25 लीटर का है, डबल ग्रिल और स्टेनलेस स्टील की कैविटी है, कन्वेक्शन मॉडल है, सीरीज़ 1 है। अंदर कैविटी है जो पूरे स्टील की है इसकी, और इसमें डबल ग्रिल है, एक तो ऊपर लगी हुई है और एक ये नीचे आ रही है डबल ग्रिल में। इससे बैटर बेकिंग होती है, क्रिस्प अच्छा होता है, केक बढ़िया बनता है, पिज़्ज़ा बढ़िया बनता है जी। दूसरा है, इसको जब चलाते हैं हम, पहले तो अपने क्विक स्टार्ट से प्रेस करोगे 30 सेकंड के हिसाब से टाइम बढ़ेगा, 30 सेकंड, 1 मिनट, 1.5 मिनट ऐसे टाइम बढ़ेगा। एक बार इस स्टॉपर कैंसिल को प्रेस करोगे तो रुक गया, दोबारा वहीं से स्टार्ट करना है तो स्टार्ट करोगे तो दोबारा माइक्रोवेव वहीं से स्टार्ट होगा जहाँ से बंद हुआ था। 2 बार इसको प्रेस कर दोगे तो आपका प्रोग्राम है जो वो कैंसिल हो जाएगा। दूसरा माइक्रोवेव चलाने का तरीका है, 1 मिनट के हिसाब से यहाँ से टाइम बढ़ जाएगा, 10 मिनट के हिसाब से यहाँ टाइम बढ़ जाएगा, 1 सेकंड के हिसाब से इधर से टाइम बढ़ेगा और 10 सेकंड के हिसाब से यहाँ से टाइम बढ़ेगा। स्टार्ट करोगे जितना टाइम दिया होगा स्टार्ट हो जाएगा। फिर बंद करने का तरीका सेम ही है जी। उसके बाद इसमें आप माइक्रो को पावर लेवल भी दे सकते हो, जैसे गैस को सिम या हाई करते हैं तो इसमें माइक्रो भी सिम या हाई हो जाएगा। प्रेस करोगे पावर लेवल 100% आ गया, प्रेस करते जाओगे तो ये 80%, 60% ये कम हो रहा है। अब जितना टाइम दोगे तो 40% टेम्परेचर पे 10 मिनट के लिए चलाना है तो स्टार्ट करोगे तो 40% पे चलेगा ये माइक्रो। बंद करने का तरीका सेम ही है जी। उसके बाद इसमें ग्रिल भी दिया हुआ है, एक बार प्रेस करोगे तो ये सिंगल ग्रिल ऊपर वाली चलेगी, 2 बार प्रेस करोगे तो दूसरी बार प्रेस करोगे तो नीचे वाली ग्रिल चलेगी, और इसको हम तीसरी बार प्रेस करते हैं तो दोनों चलेंगी। चलाने का तरीका है, इसको टाइम दो, 1 मिनट के हिसाब से यहाँ से बढ़ेगा, 10 मिनट के हिसाब से 1 सेकंड, 10 सेकंड, जितना भी टाइम देना टाइम दो और स्टार्ट कर दो इसको। अब ये डबल ग्रिल चलेगी। उसके बाद अगर आपने माइक्रो प्लस ग्रिल चलवाना है तो इसको प्रेस करोगे तो दोनों का साइन आ गया, माइक्रो का और ग्रिल का। दूसरी बार अगर इसको प्रेस करते हो तो ये नीचे वाली ग्रिल चलेगी, तीसरी बार प्रेस करते हो तो दोनों ग्रिल और माइक्रो तीनों चीज़ें चलेगी, कॉम्बिनेशन चलेगा इसका। कॉम्बिनेशन 1, 2 और 3 है इसमें। कॉम्बिनेशन 1 में क्या है 70% ग्रिल चलती है और 30% माइक्रो चलता है। कॉम्बिनेशन 2 में है 45% ग्रिल चलती है, 55% माइक्रो चलता है। और कॉम्बिनेशन 3 में है 50% ग्रिल और 50% माइक्रो चलेगा। जितना भी आप टाइम दोगे, टाइम यहाँ से देना है वो स्टार्ट कर देना आपने। बंद करने का तरीका सेम ही है। उसके बाद इसमें आता है कन्वेक्शन। कन्वेक्शन में डिग्री सेल्सियस होता है, ये 110 से लेके प्रेस करते जाओगे तो ये बढ़ता जाएगा, ये आपका जाएगा 200 डिग्री सेल्सियस तक। इसको प्री हीट करना ज़रूरी है, अगर आप प्री हीट नहीं करोगे तो अच्छे से बेकिंग नहीं होगी। प्री हीट करने के लिए आपने टाइम डिग्री सेल्सियस स्टार्ट करना है और सीधे इसको स्टार्ट कर देना है। 30 मिनट का टाइम आएगा वेदर के हिसाब से, जैसे कहीं पे ठंडा मौसम है वहाँ पे टाइम ज़्यादा लग जाएगा, कहीं पे गर्मी है तो वहाँ पे टाइम कम लगेगा। वैसे नॉर्मली 5 से 7 मिनट में इसका प्री हीट हो जाता है। प्री हीट होने के बाद आपको ये बीप देगा, ऐसे बीप देगा। उसके बाद आपने बंद कर देना इसको। बंद कर देना इसको। अब इसमें प्री हीट हो गया, अब इसको आपने दोबारा से जाना है, कितने डिग्री सेल्सियस पे जाना है। जैसे पिज़्ज़ा बनाना है आपने 200 डिग्री सेल्सियस पे चले गए और 5 मिनट का टाइम दे दिया, 5 मिनट में आपका पिज़्ज़ा स्टार्ट हो जाएगा। 5 मिनट दे के सीधा स्टार्ट कर देना। ये आपका कन्वेक्शन मोड चलेगा 5 मिनट के लिए 200 डिग्री टेम्परेचर पे। उसके बाद इसमें है माइक्रो प्लस कन्वेक्शन के कॉम्बिनेशन है। कॉम्बिनेशन इसमें 4 हैं, 110 डिग्री का है, 140 का है, 170 का है, 200 डिग्री का है। जितना भी टाइम दोगे 50% माइक्रो चलेगा, 50% इसमें कन्वेक्शन चलेगा। उसके बाद इसमें आपका ऑटो मेनू आ जाता है, जैसे आप केक बनाना चाहते हो तो इसमें ये D1 आ गया जी। आप अब इसमें आपने डिफ्रोस्ट वेट पे जाओगे तो इसमें क्या होगा कि ये आपको वेट बता दिया इसने 475 ग्राम है। आप स्टार्ट करोगे तो टाइम अपने आप ही ले लेगा इसमें, ठीक है जी। लेकिन जब भी कन्वेक्शन चलेगा उसमें आपको प्री हीट करना ही पड़ेगा। अब आप इसमें क्या करते हैं, आप ऑटो रीहीट में जाते हो, ठीक है जी। अब इसमें 200 ग्राम है, 300 ग्राम, 400 ग्राम स्टार्ट करोगे तो ये टाइम अपने आप ही ले लेगा। जितना वेट देना है इसमें वो टाइम ये अपने आप ही लेगा इसमें। उसके बाद इसमें प्री सेट है। अगर आपने कोई भी चीज़ सेट की होगी, कोई भी कुकिंग लास्ट टाइम की होगी, उसको प्री सेट कर लोगे तो दोबारा से स्टार्ट करोगे तो वो वही स्टार्ट हो जाएगा जो आपने किया होगा।
उसके बाद इसमें आता है जी देसी मसाला मिक्स कर रहे हो आप। वेट 500 ग्राम है। स्टार्ट करोगे टाइम अपने आप ही ले लेगा। इसमें क्या होगा कि जो भी मसाले वगैरह होते हैं इसमें मॉइस्चर आ जाता है, तो वो ऑटोमिनो का यहाँ पे दिया भी हुआ है आपको। जैसे अब डीजर्ट है, रिफ्रेश मोड है, बेवरेज मोड है, फ्लेवर ऑफ राइसेस हैं, स्टफ़ वेज है, देसी मसाला है, बेक्ड स्नैक्स हैं, तंदूरी डिशेस हैं, ये सारी इसमें दी हुई हैं। आप इसके हिसाब से भी आप चल सकते हो। इसमें वेट डिफ्रोस्ट भी दिया हुआ है। जैसे आप मार्केट से फ्रोज़न चीज़ें ले आते हो, मान लो 100 ग्राम 200 ग्राम 300 ग्राम है, स्टार्ट करोगे तो इसमें टाइम अपने आप ही ले लेगा। उसको रूम टेम्परेचर पे लाएगा, पकाएगा नहीं इसमें। और ये थी हमारी 20 DGSC1 की डेमो। इसमें और आपको, आप इसको जब भी यूज़ करते हो 1 आधे महीने बाद इसको साफ़ कीजिए अच्छी तरह से। प्लेट आपकी अच्छी रहेगी। चलाते वक्त ढकना नहीं है इसको, जिससे क्या होगा कि अच्छे से हीट निकलेगी, क्योंकि इसमें फ़ैन लगा हुआ है। अगर हीट नहीं लगेगी तो ओवर हीट हो गई या ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा और ख़राब होने के भी चांसेस होते हैं। इसलिए इसको ढकना नहीं है चलाते वक्त। प्लग है अपना, उसके साथ अर्थ ज़रूरी है। ये है पूरा माइक्रोवेव।